दोस्तों नमस्कार। हमें अभी शाम के टाइम है वर्कशॉप पे। कितना अच्छा मौसम बना दिखाते हैं आपको। आज बहुत दिनों के बाद पिथौरागढ़ में खुशनुमा मौसम बना है। आपको दर्शाते दिखाते हैं आपको। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद। ये देखिए दोस्तों नमस्कार। शाम का टाइम देखिए, रोडवे वर्कशॉप में है अभी हम। शाम के बजे 6। देखिए कितना मौसम आज कितना गजब मौसम बना है। शॉप की ओर आज शाम को घूमते हुए बहुत दिन के बाद आज मौसम साफ हो रहा है। एकदम साफ मौसम है आज पिथौरागढ़ में। बहुत दिन के बाद धूप आई है, थोड़ा हल्के बादल दिखते हैं।